देख सकते हैं दोस्तों, अभी हम लोग इस रास्ते से आए हैं। इधर दिखाओ, इस रास्ते से आए हैं, देख सकते हैं आप। देख सकते हैं दोस्तों, क्या बढ़िया नज़ारा है और पूरा एकदम पहाड़ों से घिरा हुआ दोस्तों। और साथ में पानी बहुत ही मनोरम देख सकते हैं। ये अरोरा बांध का पानी भरा हुआ है और इधर देख सकते हैं, इधर से पानी उठा के और ऊपर भी लाया जाता है। देख सकते हैं चारों तरफ पहाड़ देख सकते हैं। और ये रोड जो है दोस्तों पहाड़ को काट के बनाया गया है। ये रोड आप लोग देख सकते हैं, इधर भी देखिए पूरा एकदम पहाड़ों से घिरा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं। तो अभी हम लोग थोड़ा सा और आगे आए हैं, देख सकते हैं इधर पहाड़ों से घिरा हुआ, गाड़ियाँ आ रही हैं दोस्तों, अभी रोड पे हैं। और देख सकते हैं पूरा जलमग्न है फ्रेंड, देखिए चारों तरफ दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह अच्छे अच्छे वीडियो के लिए आप लोग हमारे चैनल को फॉलो करके रखिए और वीडियो पसंद है तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब। नमस्कार।